রেলের ধাক্কায় আহত বন্য টিউমারের চিকিৎসা এখনও চলছে তবে পূর্বের তুলনায় অবস্থা কিছুটা স্থিতিশীল সিপাহী জেলা অভয়ারণ্য থেকে এবং আগরতলা থেকে বিশেষ এবং অভিজ্ঞ চিকিৎসক থেকে শুরু করে বিভিন্ন স্তরের ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ বন আধিকারিকদের সাথে নিয়ে মুঙ্গিয়াগামীর জঙ্গলে আহত এবং আঘাতপ্রাপ্ত টিউমার যেখানে অবস্থান করছে সেখানে ছুটে গিয়ে তার অবস্থা সরে তদন্ত করেন এবং কিছু কিছু জায়গার চিকিৎসা পরিষেবা প্রদান করেন গোটা বিষয় নিয়ে আমাদের সাথে কথা বলার সময় পশু চিকিৎসকদের তরফ থেকে দাবি করা হয়েছে পূর্বের তুলনায় কিছুটা ভালো রয়েছে টিউমার আঘাতপ্রাপ্ত হওয়ার প্রায় তিন দিনের মাথায় এবার টিউমার কিছু কিছু করে জল খাবার গ্রহণ করছে এমনটাই দাবি তবে আগামী দিনে পরিকল্পনা করে তাকে আরও উন্নত চিকিৎসা পরিষেবা প্রদান করার প্রচেষ্টা রয়েছে এবং তার শারীরিক অবস্থার দিকে পূর্ণ নজর রয়েছে এমনটাই দাবি করা হয়েছে পাশাপাশি এটাও আজকে জানানো হয়েছে বিভিন্ন এনজিও থেকে শুরু করে যারা এই এইরকম ক্ষেত্রে দক্ষতার সাথে কাজ করে তাদের সাথে নিরন্তরভাবে যোগাযোগ করার প্রচেষ্টা চলছে অর্থাৎ সব মিলিয়ে বলা চলে প্রশাসনিক তরফ থেকে আঘাতপ্রাপ্ত টিউমারকে সুস্থ করে তোলার জন্য সব রকমের প্রয়াস জারি হয়েছে এখানে উল্লেখ করা প্রয়োজন তিন দিন আগে আগরতলা থেকে ধর্মনগর গামী ট্রেনের ধাক্কায় গুরুতরভাবে আহত এবং আঘাতপ্রাপ্ত হয়ে বর্তমানে প্রায় চলার ক্ষমতা হারিয়ে বসে রয়েছে বর্ণহাতি টিউমার আজকের চিকিৎসকদের দলে চিড়িয়াখানা অভয়ারণ্যের পশু বিশেষজ্ঞ ডাক্তার ওয়াটসন সুব্রদে কেশব দেবনাথ ছিলেন এছাড়াও মহকুমা বন আধিকারিক একে বুর্দেও সামিল ছিলেন अभी देख रहे हैं कि आज एक अगरतला का वेटरनरी टीम आया था तो उन्होंने भी डायग्नोसिस किया है और कुछ प्रिलिमिनरी जो मेडिसिन है पेन किलर्स वगैरह आज दिया है अभी चालीस घंटा हुआ है उसको जैसे कल भी हम आए थे यहाँ पर तो कल उसने कुछ खाया नहीं था हमने उसको पानी भी दिया था कुछ कोला घास खाने के लिए दिया था कल आ, कुछ खाया नहीं था लेकिन आज हमारे सामने हम उसने थोड़ा सा कोला घास भी खाया है तो इम्प्रूवमेंट तो दिख रहा है और अभी जो टीम आया था उन, उनसे भी हम एक प्रिलिमिनरी रिपोर्ट लेंगे कि इसके बाद हम उसको और कैसे उसका ट्रीटमेंट कर सकते या कोई अच्छा ऑर्गेनाइजेशन होगा वो इसका ट्रीटमेंट कर सकता है तो उनसे भी बातचीत करके हम अगली प्रोसीजर करेंगे सर बाहर से कोई एन का आप लोग मतलब इन लोगों से कोई मुलाकात किया है क्या मुलाकात तो हुआ है एक दो एन से मुलाकात हुआ है इनके पास अच्छा सा रिसोर्सेस है लेकिन अभी ये जो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट हमें चाहिए था डॉक्टर से लोकल डॉक्टर से वेटरनरी टीम से वो आज हमें मिल जाएगा तो उसके हिसाब से हम जो हायर ऑफिशियल से हमारे हेड फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में उनके साथ बातचीत करके हम अगला डिसीजन लेंगे तो वैसे तो उसका जो कंडीशन से अभी धीरे धीरे थोड़ा इम्प्रूव हो रहा है आप लोग देख रहे हैं हाथी का जो एक्सीडेंट हुआ है तो हाथी का बाए तरफ का जैसा लग रहा है पेल्विक गार्डन का इंजरी होने का बहुत चांस ज़्यादा है एकॉर्डिंगली हम लोग तो सिम्टोमेटिक जो ट्रीटमेंट है सूजन का इंजेक्शन दे दिया साथ और साथ में एंटीबायोटिक और गैस का दवा दे दिया जैसा देखता हो अभी इम्प्रूवमेंट इसका जो इंप्रूव कितना होता है सर तो अभी तक मतलब कितना जिस दिन अटैक हुआ था चोट मतलब पाया था और अभी तक मतलब तीन दिन में कितना इम्प्रूव हुआ है अभी तक अभी तो जैसा हिस्ट्री हिस्ट्री जो मिला है उसके बाद तो देख रहा है कुछ चल रहा है मतलब लगभग पेन तो थोड़ा रिलीफ हुआ जैसा लग रहा है इम्प्रूव हो रहा जैसा लग रहा है तो फिर फर्दर स्टडी के लिए उसको एक्सपर्ट के टीम के की साजिश करूंगा दिखाने के लिए और भी होगा नहीं होगा बात जो पैर में चोट है इसका पैर के निश्चित की बात कर रहा है वो बोला तो फर्दर के स्टडी के लिए मतलब क्या फ्रैक्चर हुआ कि नहीं हुआ फर्दर एग्जामिनेशन के लिए और थोड़ी बात करूंगा आपका नाम डॉक्टर केशव है डॉक्टर केशव दर्गना सिपाही जलाजूस से डॉक्टर वाटसन है प्रोफेसर एंड एच ओ डी सर्जरी वेटनरी कॉलेज डॉक्टर सुब्रद वेटनरी मेडिसिन वेटनरी कॉलेज